अबे यार ये डी के वैल्यू कब रियल कब इमेजिनरी और कब इक्वल होते हैं कुछ समझ ही नहीं आता। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है। वो होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इजिकल्स टू जीरो के बराबर। यहाँ एक्स क्या है भाई, एक्स है यहाँ पर उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन, और रूट के अंदर जो है बी स्क्वायर माइनस फोर इसी उसे ही कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन। यहाँ पर फर्स्ट केस जहाँ बी स्क्वायर माइनस फोर इसी ग्रेटर देन जीरो है वहाँ पर टू रियल सॉल्यूशन होंगे। सेकंड केस जहाँ पर वो इक्वल टू जीरो है वहाँ पर वन रियल सॉल्यूशन होगा, और जहाँ पर वो लेस देन जीरो है वहाँ पर उसके जीरो रियल सॉल्यूशन या फिर हम कह सकते हैं इमेजिनरी सॉल्यूशंस होंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें।